to the ground. You're dragging me. It's constantly. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज 220 का डीबी किलर खोलेंगे। जैसे कि मुझे बहुत लोगों ने कमेंट करा और कमेंट करा के पूछा है कि 220 की आवाज़ कैसे चेंज करनी है। सो आज मैं लाइव ये खोलूँगा, डीबी किलर इसे बोलते हैं। और आप कमेंट करके बताओ आवाज़ में कुछ चेंजेस आती है कि नहीं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। सो लेट्स स्टार्ट दी वीडियो। सो अभी स्टॉक बाइक की आवाज़ सुनते हैं डीबी किलर के साथ। ये है स्टॉक बाइक की आवाज़, ये डीबी किलर के साथ की आवाज़ थी। अभी मैं ये खोलूँगा, ये डीबी किलर खोलूँगा और आवाज़ चेक करते हैं फिर। ये डीबी किलर है, ये लंकी है 4 नंबर का। इसे मैं अभी खोलता हूँ। इसे मैं भी खोल रहा हूँ, आप इसे खोल सकते हो। और ये 4 नंबर का लंकी है, इसे मैंने भी खोल लिया है। अब इसे खोलना है, ये थोड़ा टाइट भी रहता है। आप इसे प्लास यूज़ करके खोल सकते हो या मेरे ऐसे हाथ काले भी करवा सकते हो। ये खुल गया है, ये है डीबी किलर। अब आवाज़ चेक करते हैं कि क्या चेंजेस आती है आवाज़ में। ये थी विदाउट डीबी किलर से आवाज़। सो अभी आपने आवाज़ तो सुन ली है, तो थोड़ी सी तो आवाज़ में कुछ फ़र्क लगा है मुझे। अभी गाड़ी चला के भी देख लेते हैं कि कुछ पावर में इंक्रीज़मेंट हुई है या नहीं हुई है। थोड़ी सी आवाज़ लाउड हुई है पहले से। सो अभी चेक करते हैं पावर। पावर में थोड़ा फ़र्क लग रहा है मुझे। आवाज़ के बारे आप नीचे कमेंट करके बताओ कि आवाज़ में चेंजेस आए हैं या नहीं। एंड होप यू गाइस लाइक माय वीडियो।